अरे गजब लग रही है दोनों यार। तो ये है अपनी नई सेप वाली RC 200 और इसके बगल में खड़ी है द बीस्ट KTM RC 390 पुरानी सेप वाली। आज हम लोग देखेंगे दोनों का एग्जॉस्ट साउंड कैसा है। जैसा कि ये नई सेप वाली में आता है अंडर बेली एग्जॉस्ट और इसमें आता है आपका एक्सटर्नल। फिर भी देखते हैं दोनों के साउंड में क्या डिफरेंस है। स्टार्ट करो, इसको स्टार्ट करो। अभी ये है नई सेप वाली RC 200। हाँ स्टार्ट करो, इसको स्टार्ट करो। और रेप करो, और रेप करो बस। रेप करो, रेप करो, फिर से स्टार्ट करो। ठंडी है, अभी ठंडी है। स्टार्ट करो, आ जाएगी। रेप करो। और रेप करो। और रेप करो। और